हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल बिकम फ्लैशिंग एक्सपर्ट में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मेरे पास एक सैमसंग कंपनी का फ़ोन आया हुआ है और जिसका मॉडल नंबर है सैमसंग गैलेक्सी J7 प्राइम 2। तो दोस्तों, ये है मेरे पास सैमसंग गैलेक्सी J7 प्राइम 2 मॉडल और इस फ़ोन में लगा हुआ है FRP लॉक, गूगल अकाउंट लॉक लगा हुआ है। दोस्तों, कैसे इसका FRP बाईपास करेंगे बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के, बिना किसी बॉक्स के, बिना किसी डोंगल के और किसी भी तरीके का टॉक बैक इनेबल करने की ज़रूरत नहीं होगी, ना तो कोई सिम डालने की ज़रूरत होगी। बहुत ही आसान सा स्टेप है दोस्तों। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। न्यू मेथड बताऊंगा आपको और आपका फ़ोन ज़रूर अनलॉक होगा, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और एंड तक देखिएगा। सबसे पहले इसका मॉडल का नंबर कंफर्म करवा देता हूँ आपको। बैक साइड से कुछ इस तरीके का दिखता है ये फ़ोन। आपको मॉडल नंबर कंफर्म करवा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है SMG611F, इसका मॉडल नंबर है और सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जा रही होगी दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और ये है मेरे पास सैमसंग का फ़ोन जो है, इस फ़ोन में लगा हुआ है लॉक। तो दोस्तों, कैसे इसकी FRP को बाईपास करना है, चलिए हम देखते हैं। इसका FRP बाईपास करने के लिए आपको किसी भी तरीके का कोई भी टूल, कोई भी कंप्यूटर, कोई भी लैपटॉप नहीं चाहिए होगा। आप घर बैठे ही इसको अनलॉक कर पाएंगे। तो कैसे करना है, चलिए हम देखते हैं। अनलॉक करने का प्रोसेस बहुत ही आसान है दोस्तों। बैक करते हुए आपको चले जाना है एकदम होम स्क्रीन पे, इस वाली स्क्रीन पे चले जाना, ठीक है। आपको मैं दिखा देना चाहूँगा, ये देखिए स्क्रीन है। तो हम इस वाली स्क्रीन पे आ जाते हैं दोस्तों। अब आपको क्या करना होगा, ये इमरजेंसी वाला जो नंबर है, इमरजेंसी कॉल है, इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। इमरजेंसी पे क्लिक करेंगे तो हमको टाइप करना है 911 आपको टाइप कर देना है। कॉलिंग बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। कुछ इस तरीके का एरर शो होगा। फिर से आपको एक बार ओके पे क्लिक करके 911 पे कॉल कर लेना है, ठीक है। इस तरीके का एरर शो होगा, बस ओके 2 टाइम कर लीजिएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, बैक चले जाना है। ध्यान रहे आपका फ़ोन वाईफाई से कनेक्टेड होना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख पाएंगे। मैं आपको एक बार फिर से नेक्स्ट करके दिखा देता हूँ ताकि आपके समझ में आ जाए कि इस फ़ोन में लॉक लगा भी है या नहीं। तो सिंपली यहाँ पे देखिए, नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। वाईफाई से कनेक्टेड हूँ, नेक्स्ट पे मैंने क्लिक करा, जस्ट यहाँ पे आ गया है इस तरीके का इशू। और यहाँ पे बोल रहा कि आप अपना या तो पैटर्न लॉक डालिए या फिर अपना गूगल अकाउंट डाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ आपको, ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ से आप कोई भी स्किप का बटन भी यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है और यहाँ पे किसी भी तरीके का कोई भी बाईपास करने का तरीका नहीं। तो हम देखते हैं क्या करना है। जैसा कि अब मैंने आपको पहले ही बताया हूँ कि यहाँ पे इमरजेंसी पर जाकर, यहाँ पे इमरजेंसी पे जाकर 911 कॉल पे लगा दीजिएगा, कुछ इस तरीके से, ठीक है। वीडियो एकदम जेन्युइन है दोस्तों। अगर वीडियो को आप पूरा देखते हैं तो आपका ये वीडियो ज़रूर फ़ायदा करेगा, ठीक है। बैक कर देंगे, 911 पे कॉल करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। आई हैव टू रीड एंड एग्री टू ऑल ऑफ द अबव, इस पर क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। स्किप दिस फॉर नाउ, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे इस वाली सेक्शन पे आ जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिए ऐड नेटवर्क लिख रहा है, इस पर टैप कर देना है। और जैसे ही आप ऐड नेटवर्क पे क्लिक करेंगे दोस्तों ना, तो आपके सामने ऑप्शन क्या आता है, इस तरीके का कीबोर्ड खुल जाता है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन है, ये देखिए सेटिंग है, सॉरी मैं कट कर देता हूँ। ये सेटिंग का आइकॉन है, इस पर प्रेस एंड होल्ड करके रहना है। देखिए इस तरीके से टैप कर देना है। मैं आपको फिर से दिखा देना चाहूँगा। यहाँ पे करूँगा, कीबोर्ड आ जाएगा, इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कीबोर्ड लेआउट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे कीबोर्ड टैप एंड फीडबैक, इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। अब यहाँ पर आ जाने के बाद आपको दोस्तों थोड़ा सा नीचे जाना है और आपको मिल जाएगा आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल, इस पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इसको अनेबल कर देना है, आंसर ऑटोमेटिकली, ठीक है। आप टैब पे क्लिक कर देना है दोस्तों। और यहाँ पर ये थोड़ा सा ट्रिकी है, तो इसको ट्रिक अप्लाई करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे इसको जिसको हम सेलेक्ट करते हैं वो सेलेक्ट हो जाता है, ठीक है। मैं आपको दिखा देना चाहूँगा, ये कस्टम है 5 सेकेंड। तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे ऐसे 2 उंगली लेनी है और इस पर टैप कर देना है। ध्यान से देखिए, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। कुछ इस तरीके से मैं आपको, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ।
इस तरीके से देखिए, एक साथ दोनों पे प्रेस होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे भी यहाँ पे भी। अब ये पहली दफ़ा में कट जाएगा, पहली बार में ये कट जाएगा, ठीक है। आपको आंसरिंग पे चले जाना है, इस पे चले जाना है, फिर से हमको इस तरीके से प्रेस कर देना है और इसको एक बार, दो बार, तीन बार भी ट्राई कर सकते हैं दोस्तों आप, और आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस खुल कर आ जाएगा, ठीक है। ऐप इन्फो पे क्लिक कर दीजिए। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग का, इस पर क्लिक कर दें, ठीक है। अब यहाँ पे ब्लॉक नंबर, इस पर क्लिक कर दें और अब यहाँ पे देखिए रीसेट पे क्लिक कर दें, ठीक है। ये जो 911 मैंने डायल करवाया था 3 टाइम हो गया, आप एक बार भी करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इस पे टैप करना है इमरजेंसी नंबर पे, ठीक है, और यहाँ पे मैसेज वाले आइकन पे इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। लिखना है www.youtube.com youtube.com लिख कर सर्च कर देना है, इस टाइप से सेंड कर देना है और इस पे टैप कर देना है। आपका यूट्यूब डायरेक्टली खुलेगा और आपका ब्राउज़र खुल जाएगा, आपके इस फ़ोन का ब्राउज़र खुल जाएगा इस तरीके से। नॉट नाउ पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे कैंसिल कर देंगे, ठीक है। अब आपको यहाँ पे चले जाना है और टाइप क्या करना है, VN रोम सर्च कर दीजिएगा। VN रोम आपने सर्च कर दिया, ये पहली वाली जो साइट खुलेगी उसको ओपन कर देना है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना, ध्यान से देखिएगा, नीचे जाते हुए आपको मिल जाएगा एक एंड्रॉयड 8, 9, 10 गेम, एंड्रॉयड 8, 9, 10 इस पर टैप कर देना है आपको। इस तरीके से शो होगा, बैक कर देंगे, इस तरीके से फिर से टाइप कर देंगे, अलाउ पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। डाउनलोड पे स्टार्टिंग डाउनलोड FRP बाईपास, देखिए ये हो चुका है, कट पे क्लिक करेंगे, FRP बाईपास डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। स्टार्टिंग ये भी हो चुका है, ओपन पे क्लिक करेंगे, देखिए ये अभी हो जाएगा, लेकिन कुछ नहीं करना, इसको बैक कर देना है। अब यहाँ पर जो कि ऑप्शन है जहाँ पे आपने VN रोम सर्च करा तो वहीं पे लिखना है मेनू बटन APK, जो भी पहला हो इसको ओपन कर दीजिएगा और आपको इस तरीके का आइकॉन होगा इस ऐप का। लेटेस्ट डाउन वर्जन पे क्लिक कर देना है और लेटेस्ट वर्जन पे क्लिक करने के बाद डाउनलोड वाले पे क्लिक कर देना है, ठीक है। आपने इतना कर दिया, डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। तो जब आपने डाउनलोड पे क्लिक कर दिया दोस्तों, अब आपको क्या करना होगा, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे देखिए इस पे चले जाना है और डाउनलोड्स वाले सेक्शन में चले जाना है। ये देखिए डाउनलोड हो रहा है। तो सबसे पहले आपको इस वाले ऑप्शन को इस पे क्लिक कर देना है और सेटिंग पे चले जाना है, अलाउ पे कर देना है, ठीक है। आपने यहाँ पे कर दिया, बैक पे क्लिक कर दीजिएगा, इंस्टॉल पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। आपने इंस्टॉल पे क्लिक कर दिया। अब बारी आती है आगे के सेटअप करने की, ठीक है। तो दोस्तों सिंपली डन पे क्लिक कर दें, ठीक है। आपने डन पे क्लिक कर दिया सिंपली। अब आपको यहाँ पे देखिए इसको ओपन करने के बाद, सॉरी, इसको इंस्टॉल करके ओपन करना है। मैंने डन कर दिया बाय मिस्टेक, बट आपको इसको इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। मेनू बटन यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। ओपन पे क्लिक कर दीजिए। इसको थोड़ा सा समझिएगा, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको घबराना नहीं है, बस ओके पे करते जाना है। अलाउ पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। क्लोज पे क्लिक कर दीजिएगा, ओके पे क्लिक कर, बस आपको ओके करते हुए चले जाना है। अलाउ पे कर दीजिएगा, बैक जाइएगा, ओके पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे इंस्टॉल पे चले जाइएगा, यहाँ पे मेनू बटन आपको मिल जाएगा, अलाउ पे कर दीजिएगा, ओके पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। अभी भी आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन चलेगा। उसके बाद थोड़ी ही देर बाद आपको यहाँ पे देखिए एक ऐड तो होगा, जो कि एडवर्टीजमेंट है। कट के आइकॉन पे क्लिक कर दीजिएगा, ये हो गया है, ये ऑप्शन आ गया दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, बैक और ये हो चुका है। अब हम इस कहाँ जाएंगे, 3 डॉट डाउनलोड वाले सेक्शन में, ठीक है। अब आपको इसको इंस्टॉल कर लेना, पहले इस पर
इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। गूगल अकाउंट मैनेजर 8, 9, 10 इसको इंस्टॉल कर लेना है। डन पे क्लिक कर दीजिए। FRP बाईपास इंस्टॉल, ठीक है। ये लेटेस्ट तरीका है दोस्तों। ओपन पे क्लिक करेंगे हम। अब आप यहाँ पे देखेंगे इस तरीके से क्लिक करेंगे। अब इस तरीके से क्लिक करना है दोस्तों आपको, इस तरीके से, और यहाँ पे क्लिक कर देना है। बैक कर देंगे और इसको अनेबल पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे ओके ओके, ठीक है। आपने बैक कर दिया, बैक कर दें। यहाँ पे क्लिक कर देना है आपको और मेनू बटन पे चले जाना है। बैक देखिए, मेनू बटन पे जाते ही इस तरीके से इसको ओपन करना है। इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। FRP बाईपास को इस बार आपको यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर देना है। ये देखिए रिस्टोर सैमसंग अकाउंट पे क्लिक करना है, नहीं आ रहा है। बैक पे जाएंगे, इस तरीके से जाना है यहाँ पर, ठीक है। अब आपको देखिए ये ऑप्शन आ गया, ब्राउज़र साइन इन। अगर आपको नहीं समझ में आया हो तो मैं फिर से बताता हूँ। देखिए यहाँ पे जाना है, बैक, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको इंस्टॉल कीजिए, ठीक है। इसको आपने इंस्टॉल कर दिया। FRP बाईपास को ओपन कर लीजिए। अब आप देखेंगे रिस्टोर यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है। बैक करने पे बैक हो जा रहा है। इस बटन पे क्लिक करने के बाद होम पेज नहीं जा रहा है। इस पे क्लिक करने के बाद कुछ नहीं हो रहा है। तो आपको करना क्या है, ठीक है। आपको एक ब्राउज़र साइन इन का बटन है, उसको लाना होगा। तो इस पर क्लिक कर दीजिएगा, इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। मेनू बटन पे चले जाइएगा और यहाँ पे देखिए ब्राउज़र साइन इन आ गया है। इस पर क्लिक कर दीजिएगा, ओके पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। थोड़ा सा वेट कीजिएगा। यहाँ से अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड को डालकर यहाँ पे रिस्टोर द सैमसंग कीबोर्ड, इस पर क्लिक कीजिएगा। अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर एंटर कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं डालता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से साइन इन लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। आपने इतना कर दिया। फ़ोन को सिंपली पावर बटन को दबाकर इस तरीके से रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है, रीस्टार्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब हम आगे का प्रोसीजर देखेंगे दोस्तों, कैसे आपने बहुत ही इजी वे में इसका FRP को बाईपास कर लिया है। सैमसंग गैलेक्सी J7 प्राइम 2 ये इसका मॉडल नंबर दोस्तों, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये आपको वीडियो पसंद आएगा, और वीडियो में कहीं से भी कुछ भी कन्फ्यूजन लगे या फिर लगे कि ये सही नहीं है, अगर आपको कुछ आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो में कुछ भी कन्फ्यूजन लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है, अब आपको उसको सेटअप करने की बारी आती है। तो दोस्तों जैसा कि आपको यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, एरो आ गया है। एरो पे क्लिक कर देंगे, इस पर क्लिक करेंगे, सब चेकबॉक्स को ओपन कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है दोस्तों। स्किप दिस फॉर नाउ, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। वाईफाई से कनेक्टेड रहना, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे दोस्तों, ठीक है। थोड़ा सा वेट करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा वेट करेंगे दोस्तों, उसके बाद हम देखेंगे आगे का प्रोसीजर। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जस्ट अ सेक ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे देख लीजिए अकाउंट एडेड, ठीक है। अकाउंट एडेड का ऑप्शन आ चुका है। इट मीन्स कि इस फ़ोन में FRP लॉक लगा था, वो रिप्लेस होकर नया आईडी वहाँ पे रिप्लेस हो चुकी है, अकाउंट ऐड हो चुका है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे दोस्तों। सिंपली नेक्स्ट पे जैसे ही आप क्लिक कर देंगे, आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। बस आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा वेट कर लेंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करते हुए चले जाना और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। आपको मैं नेक्स्ट करके दिखाता हूँ सारा प्रोसीजर, और सेटिंग में जाकर इसका मॉडल नंबर, इसका एंड्रॉयड वर्जन भी चेकआउट करके दिखाऊंगा, ताकि आपको एग्जैक्ट पता चल जाए कि कौन सा मॉडल नंबर है ये, ठीक है, और कौन सा ये मॉडल है फ़ोन, सैमसंग का कौन सा मॉडल है, ठीक है।
एग्जैक्ट सेटिंग में जाकर इसका मॉडल नंबर आपको दिखाऊंगा, थोड़ा सा वेट करेंगे। ये गेटिंग अकाउंट इन्फो थोड़ा सा टाइम ले सकता है, अप्रॉक्सीमेटली 1 से 1.5 मिनट, तो बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं जेस्टर से एक ऑप्शन आ चुका है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे दोस्तों, थोड़ा सा वेट करेंगे, फिर से हम जेस्टर से नॉट नाउ स्किप एनीवे, इतना ये आ गया है आपके सामने गूगल असिस्टेंट वाला ऑप्शन। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आपने एक्सेप्ट बटन पे क्लिक कर दिया है, तो आपको क्या करना है, सिंपली स्किप पे क्लिक कर देना है फिर से, ठीक है। इस पर फिनिश पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। फिनिश पे क्लिक करते ही आपका फ़ोन खुल जाता है बिना किसी प्रॉब्लम के। और जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे बहुत ही डिटेल में मैंने इस वीडियो में बताया है कि आपको कैसे इसका FRP बाईपास करना है बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, सेटिंग में जाता हूँ मैं और इसका मॉडल नंबर आपको दिखाता हूँ। स्क्रॉल करते हुए फ़ोन को अबाउट फ़ोन पे जाएंगे, सैमसंग गैलेक्सी J7 Prime 2 यहाँ पे मॉडल है और यहाँ पे भी मॉडल नंबर लिखा हुआ है। सीरियल नंबर सॉफ्टवेयर वर्जन पे चले जाएंगे, सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे चले जाएंगे और आपको यहाँ पे सारा कुछ मिल जाएगा। एंड्रॉयड वर्जन भी मिल जाएगा आपको, एंड्रॉयड 9 पे ये चल रहा है, एंड्रॉयड पाई, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।